Hello everyone, this is Mrs. Rashmi, your English teacher. As you know, we have completed our block number 3. हम लोग block number 3 complete कर चुके थे already and from today we'll start block number 4 और आज से हम लोग block number 4 start करेंगे. Our block's name is mixing colors. हमारे block का नाम क्या है? Mixing colors. And today we'll start LP number 1 और आज हम लोग LP number 1 start करेंगे. And the name of this LP is Nature's Walk. और आज हमारे LP का नाम क्या है? Nature Walk. Our keywords are rules. Rules means नियम. Colors. Colors means रंग. Hold means पकड़ना. Book means किताब. And day means दिन. तो ये सारे हमारे कीवर्ड्स हैं. एंड जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे एलपी का नाम है नेचर वॉक. नेचर मीन्स होता है प्रकृति. प्रकृति हम उसे बोलते हैं जो हम लोग के द्वारा नहीं बनाया, जिसे कोई भी आदमी ने नहीं बनाया है, जिसे हम लोग बोलते हैं कि जो हमेशा से था. लाइक जिसे हम लोग ये कह सकते हैं कि जो जो भगवान जी ने बनाया है, जैसे पहाड़, रिवर्स, माउंटेन्स, सन, मून, एयर. तो ये सारी चीज ह्यूमन ने नहीं बनाई है, हम लोगों ने, आदमियों ने मिलकर नहीं बनाई. ये चीज ऑलरेडी अर्थ पे एग्जिस्ट था, ऑलरेडी था ये हमारे बीच. ओके, तो हम लोगों को आज प्रकृति के बारे में पढ़ना है. ओके, टुडे वी विल टॉक अबाउट गार्डन. और हम लोग सबसे बेस्ट एग्जांपल है प्रकृति का, नेचर का, गार्डन. तो आज हम लोग किस चीज के बारे में बात करेंगे? गार्डन के बारे में बात करेंगे. व्हाट काइंड ऑफ थिंग्स वी कैन सी इन अ गार्डन. हम लोग गार्डन में किस तरह की चीजों को देख सकते हैं. जैसा कि आप यहाँ पिक्चर में देख रहे हो, यू कैन सी ग्रासेस. ग्रासेस हम किसे बोलते हैं? घास को. तो गार्डन में आप हमेशा घास देखते हो, वहां पे बहुत सारा ग्रास लगा हुआ होता है. एंड नेक्स्ट पिक्चर आपको यहाँ पे दिख रहा है ट्रीज का. ट्रीज हम किसे बोलते हैं? पेड़ को. तो आप जाओगे गार्डन में या अपने घर के अगल बगल भी आप कहीं पे जाओगे तो आपको काफी सारे पेड़ देखने के लिए मिल सकते हैं. नेक्स्ट है फ्लावर्स. तो गार्डन में फ्लावर्स भी होते हैं और फ्लावर्स पे बहुत सारी हनी भी आप वहां पे उड़ते हुए देख सकते हो. नेक्स्ट आपको यहाँ पिक्चर दिख रहा है फ्रूट्स का. तो किसी किसी गार्डन में आप देखते होंगे कि मैंगो का या गुआभा का या कोई और मतलब ब्लैक करेंट का, इस तरह की जो पेड़ लगे हुए होते हैं और उसमें फ्रूट्स, अगर उस मौसम में उस फ्रूट आते हैं, जैसे अगर गर्मी अभी टाइम में आप कभी किसी गार्डन में जाओगे और वहां पे अगर मैंगो का ट्री है तो आप वहां देख सकते हो कि वहां पे मैंगो होगा. उस पेड़ पे छोटा सा मैंगो भी आपको कहीं ना कहीं दिख जाएगा अगर वो मौसम उस फ्रूट का है. देन यू कैन सी दैट फ्रूट इन दैट ट्री. नेक्स्ट आपको पिक्चर दिख रहा है यहाँ पे बटरफ्लाई का. तो बटरफ्लाईज भी गार्डन में होती है. क्यों? क्योंकि वहां पे बहुत सारे फ्लावर्स होते हैं और बटरफ्लाई का जो फूड होता है वो फ्लावर से ही वो सक करती है अपने फूड को, इसलिए वहां पे आपको काफी सारी बटरफ्लाईज भी दिख जाएंगी. उसके बाद आप अगर ऊपर देखोगे तो ऊपर में आपको क्या दिखेगा? स्काई दिखेगा. स्काई हम किसे बोलते हैं? आसमान को. नेक्स्ट आपको यहाँ पिक्चर दिख रहा है किस चीज का? इंसेक्ट्स का. इंसेक्ट्स हम लोग किसे बोलते हैं? जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं ना, लाइक स्पाइडर, कॉकरोच, ग्रास होपर, उसके बाद लिजार्ड. तो ये सारे जो छोटे छोटे से कीड़े मकोड़े होते हैं उन्हें हम इंसेक्ट्स बोलते हैं. तो ये सारे भी आपको, एंट्स, चींटी, बहुत सारी आपको मिल जाएंगी गार्डन में. उसके बाद आपको बर्ड्स भी देखने के लिए मिल सकती है. क्यों? क्योंकि बर्ड्स जो है वहां ट्रीज में क्या बनाती है? नेस्ट बनाती है, घोंसला बनाती है. तो आपको वहां पे बर्ड्स भी दिख जाएंगी. तो इसी तरह से बहुत सारी चीजें हैं जो कि हम लोग गार्डन में देख सकते हैं और वो सारी चीज नेचर के द्वारा हमें मिली हुई है. मीन्स उसे हमने नहीं बनाया, उसे हमने, नेचर ने उस चीज को हमें दिया है. ओके, तो अब नेक्स्ट आप लोगों को मैं होमवर्क बता देती हूँ कि आपका होमवर्क क्या है. योर होमवर्क इज टू ड्रॉ एनीथिंग दैट यू सी इन अ गार्डन. आप कभी भी कहीं पे भी अगर कोई गार्डन गए हो तो आप गार्डन में जो भी चीज देखे हो, जो चीज आपको पसंद आया है, आपको उसका पिक्चर अपने स्क्रैप बुक में बनाना है. आप सभी के पास स्क्रैप बुक होगा एक्सीड का. तो मेरे पास भी है, माइट भी, यहाँ पे नहीं है, मैं आपको पिक्चर दिखा दूंगी. तो आपको स्क्रैप बुक में ड्राइंग की कॉपी है एक्सीड की. तो उसमें आपको एक चीज ऐसा बनाना है जो चीज आप गार्डन में देखे हो, लाइक ग्रास, फ्लावर्स, ट्रीज, इंसेक्ट्स, बर्ड्स, एनीथिंग दैट यू हैव सीन इन अ गार्डन. ओके, तो आपको वो चीज अपने स्क्रैप बुक में बनाना है. एंड नेक्स्ट यू हैव टू डू पेज नंबर 10 इन योर राइटिंग बुक. अब आपको नेक्स्ट अपने राइटिंग बुक में पेज नंबर 10 बनाना है. सो दिस इज योर राइटिंग बुक. ये है आपका राइटिंग बुक. इसमें आपको पेज नंबर 10 निकालना है. व्हाट इज इन दिस पेज नंबर? इट इज आई. आपको लिखना है कैपिटल एंड स्मॉल आई, आपको ये लिखना है.
तो होपफुली आप लोग बहुत इजीली इसे बना लीजिएगा, मुझे बनाने की जरूरत नहीं है। एंड आई फॉर क्या होता है, आइसक्रीम। तो ये कैपिटल आई एंड स्मॉल आई आप लोग फिनिश कर लीजिएगा। ओके, फिर हम लोग कल मिलते हैं। बाय बाय एवरीवन।